यदि आपके मोबाइल में आवाज़ बहुत कम आती है तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बता देता हूं जिससे आपके फ़ोन में दोस्तों आवाज़ 200% तक बढ़ जाएगी। हाँ दोस्तों, अभी आप देखिएगा, मैं आपको लाइव दिखाऊंगा दोस्तों कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ कैसे बूस्ट कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं 200% तक। तो आप देखिए, यहाँ पे पहले मैं वॉल्यूम बूस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे अपने फ़ोन में जो सिस्टम वॉल्यूम है वो पूरी यहाँ पे फुल कर लेता हूँ इस तरीके से। ठीक है, अब आप सुनिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको सुनाता हूँ, आप सुनिएगा। जैसे ही मैं किसी एप्लीकेशन पे क्लिक करूंगा तो आवाज़ सुनिएगा। यहाँ आप आवाज़ सुन रहे हैं दोस्तों, ठीक है, इस तरीके से। और आप गाना सुनेंगे तब भी आपको बहुत कम आवाज़ सुनाई देगी। लेकिन जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस तरीके से दोस्तों आप 200% तक आवाज़ बूस्ट कर सकते हैं। जैसे ही किसी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो दोस्तों वहाँ पर जो टच की आवाज़ आती है ना, तो वो भी बहुत कम आती है। लेकिन उस ट्रिक से दोस्तों 200% तक बढ़ जाएगी। गाना सुनते हैं तो आवाज़ बहुत कम आती है, तो उस ट्रिक से दोस्तों 200% बढ़ जाएगी। ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। अभी आपने सुनी होगी बहुत कम आवाज़ है, लेकिन अब आप देखिएगा। आपको प्ले स्टोर पे जाना है, यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, वॉल्यूम, सिंपल सा है, वॉल्यूम बूस्टर। ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। आप देखिए ये वाला एप्लीकेशन, ये मैंने डाउनलोड कर रखा है। मैं इनेबल पे इस पर क्लिक कर दूंगा, ये मैंने इनेबल कर दिया। ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, इसमें ओपन पे क्लिक करूंगा। ओपन पे क्लिक करूंगा, परमिशन मांगता है, परमिशन अलाउ कर दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पे आप पढ़ भी लीजिएगा, वार्निंग दे रखी है दोस्तों, आप यहाँ पे पढ़िएगा। यहाँ पे वार्निंग को, प्लेइंग ऑडियो एट हाई वॉल्यूम्स में डैमेज स्पीकर्स हियरिंग, ऑल यूज इज एट योर ओन रिस्क, पर्टिकुलरली वेयर ऑफ बूस्ट्स अबव 40%, स्पेशली विद म्यूजिक। जब आप गाना सुनते हैं ना तो दोस्तों आप 40% तक ही आवाज़ बूस्ट कीजिएगा। जैसे कि 40% कैसे, यहाँ पे बूस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे आप 40% तक ही बूस्ट कीजिएगा। यहाँ पे 60% दे रखा है, लेकिन आप 40% तक इसमें बता रखा है। यदि इससे ज़्यादा आप बूस्ट करते हैं तो वो आप अपनी रिस्क पे बूस्ट कीजिएगा, क्योंकि आपके फ़ोन का स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। आप गाना सुनेंगे तो आपके कान भी खराब हो सकते हैं। इतनी तेज़ आवाज़ ये बढ़ा देगा दोस्तों, बूस्ट कर देगा। अब यहाँ पे हमने इस पर क्लिक कर दिया, मान लीजिए मैंने 60% बूस्ट कर दी, फुल कर दी यहाँ से तो। लेकिन दोस्तों अभी आप और बूस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स पे आइएगा, यहाँ पे आपको सेटिंग्स वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना। यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे 100 पे क्लिक कर देना, यदि आपको बहुत ही ज़्यादा बूस्ट करनी है तो। क्योंकि दोस्तों 100 पे बूस्ट करोगे फ़ोन का स्पीकर खराब हो सकता है, मैं ऑलरेडी आपको बता रहा हूँ। और यदि आप 40% पे क्लिक करोगे तो दोस्तों फ़ोन का स्पीकर सही रहेगा। तो यहाँ पे 100% पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन की आवाज़ बूस्ट हो जाएगी दोस्तों, यानी पहले से 2 गुना 3 गुना आवाज़ आएगी जो आपके फ़ोन में पहले आती थी। लेकिन वही कह रहा हूँ मैं आप कि यहाँ पे 50% तक आप रख सकते हैं, मैक्सिमम 60%। इससे ज़्यादा तो आप बूस्ट कभी मत कीजिएगा दोस्तों, नहीं तो फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो जाएगा। तो फिर आप कमेंट बॉक्स में बोलोगे कि इतनी आवाज़ क्यों बढ़वा दी जो हमारे फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया। तो मैं पहले ही आपको बता देता हूँ ना कि आप आवाज़ मत बढ़ाइएगा। तो ये काम आपको कर लेना है दोस्तों। इस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ वॉल्यूम बूस्ट कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आप इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो कर लीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। आपको यूट्यूब की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फेसबुक और इंस्टाग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जा करके फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली नई वीडियो में नए कॉन्टेंट के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।